बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इजी कुकिंग में मैं आपको वेलकम करती हूँ। आज बना रहे हैं हम चिकन कड़ी मसाला। मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए रेसिपी। तो आते हैं बनाने की तरफ। तेल डाल रहे हैं सबसे पहले। तेल डाला है, तेल गरम हो गया। अब इसमें 2 चम्मच लहसुन अदरक डाल रहे हैं। लहसुन अदरक को भूनेंगे। अच्छी तरह भुनाई करेंगे खुशबू आने तक। अब लहसुन अदरक भून गया हमारा। अब इसमें डालिए चिकन। 1 किलो चिकन है। 1 किलो चिकन है। इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे तेल में लहसुन अदरक साथ। बहुत ही टेस्ट मज़े की बनती है। मैं पहले भी बना चुकी हूँ, मेरे बच्चों को पसंद है। तो आज फरमाइश की है कि अम्मी ये बनाएं, फिर मैं अपने बच्चों को फरमाइश ये बना रही हूँ। लहसुन चिकन हमारा भून चुका है, लहसुन अदरक के साथ भुना है। और अब इसमें डाल रहे हैं 2 प्याज है मीडियम साइज के। तीन टमाटर है। ये 1 किलो की रेसिपी से हिसाब से मैं बना रही हूँ। 1 किलो चिकन थी। 2 मीडियम प्याज डालें, 3 टमाटर डालें मीडियम साइज के। अब इसको अच्छी तरह भूनेंगे। जी देखो ये कितना अच्छी तरह भून चुका है। टमाटर और प्याज अच्छी तरह पक चुके हैं। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। 1 चम्मच डाल रहे हैं लाल मिर्च, 2 चम्मच सूखे धनिया, 1 चम्मच हल्दी, आधा चम्मच ये गरम मसाला। अब इसको अच्छी तरह भूनेंगे। एक चम्मच नमक डाल रहे हैं। ये 3 हरी मिर्चें हैं, काट के बीच में डाल। ये आधी प्याली दही है। अच्छी तरह भूनेंगे दही के साथ। माशाल्लाह कलर कितना प्यारा आ रहा है। हल्की आंच पे भूनेंगे दही डालने के बाद। जब दही डालते हैं तो हल्की आंच पे भूनते हैं। दही फटने का वो खर्चा होता है। ये देखिए दही डाली थी, दही के बाद देखिए भून लिया। कितना माशाल्लाह अच्छा कलर आया है और तेल हमारे ऊपर आ गया। 1 चम्मच डाल रहे हैं व्हाइट पेपर। माशाल्लाह इतनी प्यारी खुशबू आ रही है। ये क्रीम है, 1 पैकेट है छोटा। कितना भुनाई करेंगे। माशाल्लाह कितने प्यारा कलर आ रहा है। दस 15 मिनट पकाएंगे क्रीम डाल के।
धनिया डालेंगे। पानी का इस्तेमाल नहीं किया मैंने, पानी नहीं डाला इसमें कुछ भी। चिकन का अपना पानी था, दही का पानी था, उस पानी में ही बस किचन उसमें ही पकाए। अब इसको मैं हल्की आंच पे रखी हूँ दम पे 5-10 मिनट, फिर दिखाती हूँ। मक्खन डाल रहे हैं लास्ट में, 2 चम्मच मक्खन है। इससे बहुत अच्छी प्यारा कलर और टेस्ट आएगा। माशाल्लाह हमारी डिश हो गई है तैयार, ढाबा चिकन कड़ी। लो जी, माशाल्लाह हमारी डिश हो गई है तैयार। देखो माशाल्लाह कितना अच्छी बनी है, लुक कैसी आई है, माशाल्लाह प्यारी। अब हम इसको डिश आउट करके दिखाएंगे। और मेरा पकाने का तरीका आपको कैसे लगता है तो आप एक लाइक तो मेरा बनता है। थोड़ी अदरक डाल रहे हैं गार्निश के लिए। ये देखिए, ये फाइनल लुक है माशाल्लाह। इतनी खुशबू आ रही थी मेरे घर में। और मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और अगली वीडियो के साथ इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ मिलूंगी। अल्लाह हाफिज, अल्लाह दी अमान।